जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग बहुत ही मज़े का होने लगा। मैं जा रहा हूँ अपने बड़े भाइयों के साथ, बहुत ही मज़ा आएगा, बहुत ही इंजॉय करेंगे। अभी देखते हैं वो कहाँ लेके जाते हैं, बस वो आ रहे हैं, उनके साथ चलेंगे। जब तक हम घर से निकलते हैं वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, आगे दोस्तों को शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। 60 सब्सक्राइब हो गए हैं, अब हमने ना 100 सब्सक्राइब क्रॉस करने हैं। अल्लाह पाक हमको हमेशा खुश रखे, हमें भी दुआ में याद रखा करे। बस थोड़ी देर तक हम निकलने लगे हैं। मैं ना आपको एक शेर सुनाता हूँ। मेरा फेवरेट एक्टर है, उसने ये शेर बोला है, खुदा जाने हमारे इश्क की दुनिया कहाँ तक है, वही देख सकता है नज़र जिसकी जहाँ तक है। कमेंट में ज़रूर बताना कैसा लगा है। लो जी मैं ना घर से निकलने लगा हूँ। घर से निकल आया हूँ, तो आपको ना जाके दिखाता हूँ क्या हिसाब किताब है, कहाँ जा रहे हैं और क्या लेके जा रहे हैं, कौन कौन जा रहा है। बस मैं थोड़ी देर तक जाके मैं आपको ना दिखाता हूँ। ये मैं ना सड़क पे आ गया हूँ, तो मेरी तो बाइक खड़ी है, मैं उनके साथ ही जाऊँगा। अभी बस पहुँचने वाला हूँ, ये सामने देखे सड़क है, तो जाके आपको दिखाता हूँ। ये देखे आ गए हैं जिनके साथ जाना है। ये देखे, ये सब क्या देखना पड़ रहा है। अच्छा है मैं अंधा हूँ। आए देखो। सुनाओ की हाल है, ठीक हो? और तो ही सुनाओ। देखो कितने बैठे। अभी हम जा रहे हैं, तो आपको ना रास्ते में जाकर ना मैं बताऊंगा हम कहाँ जा रहे हैं। ये बाइक लेके जा रहे हैं, ये देखे मेरे बड़े भाई, मैं आपको कहा था ना, ये आगे गाड़ी चला रहे हैं। एक ये बैठे हैं, ये है बाइक जो सी ना बहुत ही बड़ी है, बहुत ही प्यारी है। ये देखिए ये लेके जा रहे हैं हम। देखो जो लाडीअड्डे डस्के के लाडीअड्डे ना पुल लगा था ना, जो ऊपर लाडीअड्डे चौक पे, वो इधर ना रजाई लगा हुआ है। ये देखें हम ना इधर रुके हैं, इधर ना गाड़ी को मसला थोड़ा बना है। मैं आपको बाइक दिखाता हूँ। ये देखें बहुत ही प्यारी है, मुझे बहुत ही पसंद आई है। ये देखें, इसको ये लेके ना जा रहे हैं, तो मुझे कह रहे थे तुम भी साथ चलो। बस ना रास्ते में जाके ना आपको बताऊँगा कि हम कहाँ जा रहे हैं, इसको कहाँ लेके जा रहे हैं। मैं ना आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। मैं ना बाइक के ऊपर ही बैठ गया हूँ। मैंने कहा चलो वैसे तो चलानी नहीं है ना, कभी चलाई है, ऐसे ही बैठ जाते हैं। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। ये देखिए बहुत ही बढ़िया, मैं तो डर रहा हूँ ऊपर बैठ के। ये ना बोर्ड लगा है, ये देखिए पिंडी बाईपास गुजरांवाला और लाहौर। मुझे मना नंदीपुर क्रॉस करने लगे हैं। ये देखें, तो आपको ना सियालकोट बाईपास जाके ना मैं बताऊँगा कि हम कहाँ जा रहे हैं, इसको कहाँ लेके जा रहे हैं। ये मैं ना बाइक से नीचे उतर गया हूँ, लोग पता नहीं क्यों देखते जा रहे थे। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? मैंने कहा चलो यही सही बात है, नीचे उतर जाओ। तो ये सामने ना बाईपास आ गया है सियालकोट, देखिए सियालकोट बाईपास आ गया है। अभी हम जा रहे हैं इधर को। ये हम गुजरांवाले पहुंच गए थे। ये देखिए सामान लिया कुछ खाने के लिए, सफ़र बहुत ज़्यादा है हमारा। हम सीधा जा रहे हैं फरोज वाला पुल जो है ना, वो क्रॉस करने लगे हैं। मैं आपको बताता हूँ हम कहाँ जा रहे हैं। हम जा रहे हैं लाहौर। जो ये बाइक है ना, ये बाइक इसको हम छोड़ने जा रहे हैं लाहौर। इसका थोड़ा मसला बना हुआ है बाइक का, तो इसलिए तो इसको ना उधर छोड़ने जा रहे हैं। तो बाकी आपको जाके ना हम दिखाएँगे सारा लाहौर में कहाँ जाते हैं, क्या करते हैं। बस ये देखे जा रहे हैं। लो जी ये देखें गुजरांवाला का फेमस मास्टर सिटी, बहुत ही मज़ा आया था, मैं एक बार गया था इधर। यहाँ से सियालकोट बाईपास पुराना जो है ना, वहाँ पहुँच गए। ये देखे सामने, तो ये बहुत ही पुराना पुल है, ये सामने देखें।
लो जी हम इधर पहुंच गए हैं। ये पता नहीं कौन सा चौक है, इसका नाम नहीं पता। तो ये बस ये देखें हम ना जा रहे हैं, ये बिल्कुल सीधा जाएगा लाहौर। ये देखे चांद का किला जो सा ना नीचे चौक ख़त्म कर दिया, ऊपर ये देखे पुल उन्होंने बना दिया है सारा। ये ना पुल इन्होंने अभी बनाया है। मुझे ये था कि चांद का किला जो सा ना वो आगे है, तो बाद में पता चला कि ये तो ऊपर पुल बन गया है। ये देखें सारा कुछ बदल दिया इन्होंने। सामने देखे कामों की सफ़र बहुत ज़्यादा था, इसलिए पेट्रोल एक्स्ट्रा ले रहे हैं। ये देखिए पेट्रोल ले लिया है, अभी हम जा रहे हैं। लो जी ये देखे मैं ना पीछे पहले बैठा था, तो वो कह रहे मैं थक गया हूँ तो तुम चलाओ गाड़ी। बहुत ही मज़ा आ रहा है, बहुत ही इंजॉय होगा अभी हम लाहौर में जाके। ये देखे अभी ना 2 घंटे लगेंगे हमें पहुँचने में, तो बाकी आपको जाके हम दिखाएंगे। लो जी गाड़ी चला चला कर मैं थक गया हूँ, लेकिन सफ़र नहीं ख़त्म हो रहा। ये देखिए सफ़र बहुत ज़्यादा है, सफ़र ख़त्म होने को नाम नहीं ले रहा। ऊपर से ये पीछे देखें इतना ज़्यादा वज़न है, तो देखते हैं कब तक पहुँचते हैं। अभी हम ना कामों की क्रॉस करने लगे हैं। ये देखें अभी हम ना साधों की क्रॉस करने लगे हैं। ये सामने देखें अभी ना ये गाड़ी चला रहे हैं, मैं इसके ऊपर आके ना बैठ गया हूँ, क्योंकि ना मैं तो बहुत ज़्यादा थक गया था। अभी सफ़र बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ है, इसलिए मैं अभी पीछे आ गया हूँ। ये देखें अभी वो चला रहे हैं। तो जी अभी हम ना मड़ीद के क्रॉस करने लगे हैं। बाज़ार देखें मड़ीद के का, ये देखें। लो जी देखें अभी ना हम जा रहे हैं। टाइम देखें टाइम हो गया 3 बज गए, हम सुबह 11 बजे के निकले हैं। तो बहुत ज़्यादा भूख लगी है। अभी आगे ना सिदारा स्टॉप आएगा, उधर जाकर हम कुछ खाएँगे। तो भी यहाँ से गुजरता ना ये देखें एक बार इसको ज़रूर देखता है कि इसको अपने डालों में क्यों रखा है। ये देखें हर बंदा देख के जा रहा है, हर बंदा। नहीं, मैं नहीं मानता। तो जी ये देखें सिदरे से पहले ही ना भूख लगी है। अभी ये देखें टेस्ट करते हैं, आपको दिखाते हैं। An eternity later. तो ये खाना छाना खा रही है, अभी हम जा रहे हैं। तो आगे बस ना काला शाह काकू ये क्रॉस करने लगे हैं, आगे शदरा आएगा। तो जी मोटरवे क्रॉस करने लगे हैं। ये ऊपर सियालकोट सीधी जाती मोटरवे, वो आगे सामने देखें एयरपोर्ट। बस थोड़ा ही सफ़र रह गया। देखिए इस्लामाबाद मुल्तान और ठोकर न्याज बेग, ये सीधा सड़क जाएगी। तो जी हम शदराना पहुँच गए हैं। ये सामने देखे चौक है, इससे आगे हमने जाना लाड़ी अड्डे, सीधा लाड़ी अड्डे जाएंगे। ये देखें नीचे बहुत ज़्यादा रश है, इसलिए हम ना इधर ऊपर ना पुल के ऊपर आए हैं। ये देखें तो जी हम ना लाहौर के अंदर इंटर हो गए हैं। ये देखें बोर्ड वेलकम। लो जी ये देखे दरिया रावी, मैंने पहले भी व्लॉग में दिखाया है आपको, आज फिर देख लें। ये देखिए यहाँ से गुजर रहे थे, तो मैंने कहा चलो आपको ये भी दिखाते हैं। ये देखिए लो जी हम ये देखे पुल के ऊपर जाने लगे हैं, तो सीधा लाड़ी अड्डे जाएंगे। तो जी वो सामने देखे बादशाह मस्जिद, मैंने पहले भी व्लॉग में दिखाई है, आज फिर देख लें। और ये सामने देखे मीनार पाकिस्तान, ये भी मैंने पहले दिखाया है। तो आज हम इधर से जा रहे थे, मैंने कहा चलो आपको ये भी दिखाते हैं। ये देखिए ये सामने देखें रेलवे स्टेशन, शाही किला, लाड़ी अड्डा, सब्ज़ मंडी, रिंग रोड। हमने जाना लाड़ी अड्डे। लो जी हमने लाड़ी अड्डा पहुँच गए हैं। ये देखें वो सामने है बस।
बस इधर ना हमारा स्टॉप है। लो जी हम ना लाड़ी अड्डे से आगे आ गए हैं। लाड़ी अड्डे वो आदमी कह रहे हैं हम नहीं उधर आए हैं, थोड़ा आगे आ जाओ। तो हम ना आगे जा रहे हैं, अभी देखते हैं वो कहाँ खड़े हैं। तो उनको बाइक ये दे के फिर हम आगे जाएंगे। ट्रेन आ रही है, बहुत ही लंबी है। ये देखें, मैं 2-3 बार पता है आपको पहले भी बैठा हूँ। ये देखें बहुत ज़्यादा लंबी है। ये देखें हमने जिनको बाइक देनी है ना वो आगे जा रही है। ये सामने देखे लड़के, ये देखें, जिनको बाइक दे के फिर हम आगे जाएंगे। तो जी हमारी मंजिल आ गई है। इसको हमने जहाँ ड्रॉप करना ना वो सामने देखे बरकत मार्केट अल हबीब, यहाँ इसको हमने देना है। ये देखे, वो देखे रस्सी वगैरह खोल रहे हैं। ये देखे बाइक उतार दी है, ये लेके जा रहे हैं। वो देखे बाइक हमने उतार दी है। ये देखें वो इधर ना मार्केट के अंदर ले गए हैं। तो अभी हम जा रहे हैं, देखते हैं अभी हम कहाँ जाते हैं। लो जी अभी हम सीधा जा रहे हैं दाता दरबार। हमने कहा जाते जाते चलो सलाम करते हैं फिर जाएंगे, बस पहुँचने वाले हैं। यार इस शहर में एक बहुत ज़्यादा मसला है, ट्रैफिक बहुत जाम हो जाती है। हमें ये देखें 10-15 मिनट हो गए हैं इधर ही खड़े। ये देखें इतनी ट्रैफिक है, इतनी ट्रैफिक, जिस तरफ देखो उस तरफ भी ट्रैफिक है। वो देखो जो सामने हमारा दाता दरबार है, वो देखें। ये हम अंदर जाते हैं, आपको जाकर अंदर का सारा दिखाते हैं। हम अंदर जा रहे हैं, ये देखें। तो जी हम ना दाता दरबार के अंदर आके मैं आपको दिखाता हूँ। बहुत ही सुकून मिलता है जब इधर आते हैं। वो सामने देखें, ये देखें, वो सामने कबूतर देखें, बहुत ही प्यारे है, बहुत ही ज़्यादा है। ये देखें अभी हम ना आगे जा रहे हैं। ये देखें मैं पास आया हूँ, कबूतर देखे इधर। अभी मैं अंदर आ गए हैं। लो जी अभी मैंने दुआ की है तो टाइम बहुत ज़्यादा होगा, टाइम तकरीबन 6 बज गए हैं। तो अभी हम यहाँ से जाने लगे हैं। हमें मेरे ना वापसी भी जाना है सियालकोट। तो अभी हम यहाँ से जाने लगे हैं। ये देखें अभी हम यहाँ से जा रहे हैं, तो बाहर जाके ना आपको मिलेंगे। यहाँ आए हैं तो यहाँ से ना ये लड्डू बहुत मशहूर हैं, वो वाले, ये वाले। तो ये हमने लिए हैं। अभी यहाँ ना हम शॉपिंग वगैरह कर रहे हैं। ये देखें थोड़ा सामान लिए, ये बैग लिए हैं और भी चीज़ें ले रहे हैं। तो थोड़ा टाइम लगेगा, उसके बाद फिर हम जाएंगे। जी अभी हम लाहौर से निकल रहे हैं। ये सामने देखें, लो जी हम गुजरांवाला मरीद के शादरा का ना बोर्ड ये देखें क्रॉस कर रहे हैं। लो जी अभी हम जा रहे हैं, आपको ना 2 घंटे बाद हम मिलेंगे। हम लाहौर से निकल गए हैं। 2000 years later. वो सामने देखे पता नहीं कौन सा स्टॉप है इस टाइम पता नहीं चल रहा। ये देखें इधर से ना भूख लगी थी, बर्गर लगवाए हैं। तो ये देखें बर्गर लग रहे हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ये देखें बर्गर आ गए हैं, अभी हम खाने लगे हैं। ये देखें देख तो कैसे शर्मा रहा है। ओ भाई इरफान है, ये लैब है। बहुत ज़्यादा गाइस सर्दी है। नाइस। बर्गर आ गया तो खाना ही और की करना, बर्गर मज़ेदार।
ਉਹ ਪਾਣੀ ਤੇ ਦੇ ਦਿਓ। बिल्कुल चुप। जी बर्गर शर्गर खा लिए हमें, तो अभी हम जा रहे हैं। तो मेरे मोबाइल की ना बैटरी 2% है। अभी देखते हैं कहाँ तक हम जाएंगे, उसके बाद मोबाइल बंद हो जाएगा। फिर मैं ना ब्लॉग को घर जाके ना एंड करूँगा। देखिए 8:30 हो गए हैं, तो इतनी ज़्यादा ठंड है। ये देखें हम सारे इधर बैठे हुए हैं, वो आगे गाड़ी चला रहे हैं। A few moments later. लो जी ये देखे हम ना सियालकोट पहुंच गए हैं। तो मेरा ना मोबाइल बंद हो गया था, आपको मैंने बताया था। तो अभी हम ना इधर पहुंचे हैं। टाइम मैं आपको दिखाता हूँ। टाइम देखे रात के बज गए हैं 1:30 हो गया, तो बहुत ज़्यादा लेट हो गए थे। अभी हम इधर पहुंचे हैं, तो अभी कुछ ना इधर से खाएंगे। मैंने ना वहाँ से ना शवारमा लगवाया है, वो भी लग रहा है। वो लेके फिर वो सामने से ना सर्दी बहुत ज़्यादा है, वो ये सामने से कोटाने से ना चाय लेके फिर घर जाएंगे। बहुत ज़्यादा सर्दी थी। लो जी मुझे तो बहुत ज़्यादा भूख लगी थी, ये शवारमा लगवाया है। अभी वहाँ से चाय लेने लगे हैं। ये देखें, लो जी मैंने चाय का ऑर्डर दे दिया है। जब तक चाय लगती है हम शवारमा खाते हैं। ये देखें चाय पैक हो रही है। लो जी देखे चाय लेके मैं घर जा रहा हूँ। जितनी सर्दी है ना चाय तो बनती है ना, तो मैं अभी घर जा रहा हूँ। लो जी मैं घर आ गया हूँ, चाय शाय पी है। जितनी सर्दी थी ना चाय पी, मज़ा ही आ गया। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी हो। कमेंट में ज़रूर बताएं कि भाई कैसी थी। इसी के साथ मैं व्लॉग को करता हूँ यहाँ पर एंड। होती है मुलाकातें नए व्लॉग के साथ। तब तक अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, हमें भी दुआ में याद रखा करें। अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।